This conference will now be recorded. Good morning, everybody. It's my immense pleasure to introduce Vaidya Dopeshwarkar sir. Vaidya Trilok Vishwas Dopeshwarkar sir is a well-known practitioner located in Pune. He is practicing at his Panchakarma Chikitsalay, which is at Aun. Sir has done his Ayurveda Vachaspati in Kaya Chikitsa from Tilak Ayurveda Mahavidyalaya. Sir is a shishya of late Vaidya Madhav Kolatkar sir. He is one of the founder of the member of Vidyarthi Mitra Vaidya MP Kolatkar Pratishthan. Sir has done his BA in Sanskrit from Tilak Maharashtra Vidyapit. Sir is also a founder member of Brahma Ayurveda Services, which provide therapeutic medical services through his three branches of Punarvasu Chikitsalay. Punarvasu Chikitsalay is the first private pure Ayurvedic hospital located in Pune. And under the Brahma Ayurveda Services, Punarvasu Pharmacy is also run. And sir is a founder member of Punarvasu Aushadhashala also. Again, sir is a founder member of Global Ayurveda Foundation, which deals with academic courses for graduate and postgraduate and paramedicals. Sir is a member of Academic Council of Tilak Maharashtra Vidyapit. He is working as a lecturer and examiner for various courses of Tilak Maharashtra Vidyapit. Sir is a consultant at Moriya Hospital at Chinswad and Nigri. He was ex-consultant at Radha Krishna Chikitsalay, Bide Memorial Trust. Sir has given lectures on too many topics. Many of us must have heard sir many times on different topics. He has done paper presentation at International Cancer Research Seminar at New Delhi. He has written articles on Ayurveda on different topics in different magazines. He has presented the paper at World Ayurveda Congress, Pune. Sir is honored by late Dada Saheb Natekar's Samajik Krutajnyata Puraskar. And sir was also facilitated by Shri Raju Bhaiya, Sarasangrahak RSS. Sir has a specialty in critical care, particularly the Atyayik Chikitsa in Ayurveda. Also, he is specialized in Asti Bhagna Chikitsa. He is propagator of pure Ayurvedic Chikitsa and works for the establishment of Ayurveda as a prime medical service. So, it's our pleasure to hear, sir, today on our 100th session. So without wasting time, I'll hand over to sir to start the lecture. Yes, Dopeshwarkar sir, you can share your screen. You can start, sir, please. Yes. धन्यवाद अलेश. सभी लोगों को नमस्कार. मेरे सब गुरुजन, माता सरस्वती और भगवान धन्वंतरी, इनको प्रणाम. फिर पूछो तो मुझे आमने सामने लेक्चर देने की आदत है. ये मीडिया मुझे इतना, मैं वर्सेटाइल नहीं हूँ, इससे इतना परिचित नहीं हूँ. लेकिन अभी नीलेश ने भी कहा, और सामने कोई प्रेक्षक अगर नहीं होते हुए खुद को सामने रख के, जैसे कि आईने में सामने रखते हुए खुद को परखना, इस तरह का कुछ आजकल हो रहा है, और हम भी खुद को उसको परिचित कर रहे हैं. तो देखेंगे किस तरह से मैं आप तक पहुंच पाता हूं.
ऐसी कहावत है और ऐसे कहते हैं कि सर्वदेव नमस्कारम केशवम प्रतिगच्छति, सब नमस्कार, किसी भी देव भगवान को नमस्कार किया तो वो केशव के प्रति पहुंच जाता है। उसी तरह वैद्य कुछ भी बात करता है तो वो सारी सारे वैद्य लोग एक ही बात करते हैं, लगभग एक ही जगह पहुंच जाते हैं। और मेरा जो विषय है वो मेरे से पहले मेरे उच्च शिक्षित सहकारी ने, उपेंद्र जी ने, सच पूछो तो लगभग कह ही दिया है। वो सब उन्होंने अपने भाषण में, अपने विषय में लगभग मुझे जो कहना था वो सब कह दिया है, लेकिन अलग तरह से कह दिया है। काफी वक्त ऐसा होता है कि हमें ये समझ में नहीं आता कि हम पहले भाषा सीखते हैं और उसके बाद हम ग्रामर सीखते हैं, पहले एप्लीकेशन सीखते हैं और उसके बाद उसके पीछे जो साइंस सीखते हैं। अभी उसी तरह कुछ होने वाला है कि सर ने स्रोतस ये नाम का कुछ विवरण किया, उसके बारे में बहुत सारी जानकारी दी और उसके बाद हमारे ज्ञान चक्षु के सामने कुछ स्रोतस करके कुछ कुछ प्रतिमा थी, वो उन्होंने विस्तारित कर दी। और यही एक्चुअली मेरे पूरे लेक्चर का कंटेंट है, जो जो कुछ मुद्दा, जो कुछ सिद्धांत मैं अपने आज के लेक्चर के जरिए आप तक पहुंचाने जाने वाला हूँ वो वही है। तो सच पूछो तो उपेंद्र जी ने मेरा काम कर ही दिया है, लेकिन जैसे हम बाद में व्याकरण सीखते हैं और व्याकरण सीखने के बाद हमें बहुत अलग नजरिया मिलता है, हमें अलग बहुत दूसरी नजर मिलती है, दूसरे दूसरा दृष्टिकोण मिलता है, उसी तरह से आज जितने भी सुनने वाले हैं और बाद में जो लोग सुनेंगे और इसका अध्ययन करेंगे लेक्चर का, उन सबको शायद इसमें बहुत सुविधा हो जाएगी कि हमें एक अलग तरह का दृष्टिकोण मिल जाएगा और वो दृष्टिकोण आपको आपके आयुर्वेद के व्यवसाय में और आयुर्वेद की प्रैक्टिस करने के लिए, आयुर्वेद को चलाने के लिए काम में आ जाएगा, ऐसे मुझे लगता है और उस तरह से मैं प्रयास करूंगा। तो अभी मैं ज्यादा करके पहले स्लाइड दिखाता हूँ, बीच बीच में खुद का दर्शन दे दूंगा, वो देखते हैं, लेकिन पहले हम पढ़ाई करेंगे और फिर उसके उसके बीच में मैं बातें करते रहूंगा, यानी आपके साथ दिखता रहूंगा। तो फिलहाल आपने जैसे अभी मैंने कहा कि स्रोतस ये नाम, ये हमने शब्द कहा, तो जब भी कोई हम एक शब्द कहते हैं तो उसकी इमेज हमारे नजर के सामने आ जाती है। कौन सा भी, कोई भी दुनिया में कुछ भी बहुत सा सादा शब्द आप निकालो तो हमें तुरंत उसके बारे में काफी कुछ एक प्रतिमा उसकी हमारे सामने आ जाती है। हमने कहा त्रैलोक के चिंतामणि तो तुरंत हमें मालूम हो जाएगा कि ये एक तो संस्कृत वर्ड है, ये ज्यादा करके आशिया प्रांत में कहा जाएगा, ये ज्यादा करके वैद्य लोग इस्तेमाल करेंगे, ये एक बहुत अच्छी रसायन दवा है, ये अलग अलग पद्धत से अलग अलग हमें इमेजेस उसके सामने आ जाएंगे। हमने कहा कि बहुत अच्छा स्टंपिंग हो गया तो हमें गोल्फ या कैरम ये सामने नहीं आ जाएगा, हमें क्रिकेट ही सामने आ जाएगा। तो ये जो वर्ड है और जो कोई शब्द है और शब्द की वजह से हमारे ज्ञान चक्षु के सामने कुछ प्रतिमा आती है वो बहुत अहम महत्व की होती है। और कभी कभार
हमारे सामने जो प्रतिमा आती है वो बहुत मर्यादित होती है। जैसे कि मैं उदाहरण के तौर पे अगर आप सबको कहूं कि अरे भाई हाल ही में मेरा एक सम्मान, बहुत बड़ा सम्मान हो गया और मैं बहुत बड़ी कार से मैं मुझे यहाँ से लेके गए, तो आपके नजर देने अगर आप सामने होते सब लोग तो मैं पूछता अरे किसके किसके सामने क्या क्या आ रहा है, मेरा बहुत बड़ा सम्मान हो गया और बहुत बड़ा फेलिसिटेशन हो गया, बहुत मजा आ गई और मुझे बहुत बड़ी कार से यहाँ से लेके गए भाई। तो इनके सामने ये जो मैं दृश्य दिखाने जा रहा हूँ वो आ जाएगा। तो बात यह है कि भारत सरकार के राष्ट्रपति के साथ बैठ के भारत का झंडा जिस जहां लगाया है और वीआईपी की गाड़ी का इंडिकेशन जिसमें दिया है उसमें बिठा के मुझे राष्ट्रपति सम्मान के लिए लेके ये सामने तो जल्दी नहीं आ जाएगा, क्योंकि हमारे सामने, हमारे नजर के सामने ये एम्बेसडर कार, ये बहुत बड़ी कार है, ऐसे हमारे ज्ञान चक्षु के सामने नहीं आ जाएगा। लेकिन अलग पर्सपेक्टिव से देखा गया तो राष्ट्रपति के साथ बैठे हैं, भारत का झंडा लगाया है, तो इससे बड़ी कार कौन सी हो सकती है। उसी तरह हमारे सामने, हमारे नजर के सामने ये नहीं आ जाएगा कि मैंने कहा अरे मेरा हाल ही में मेरा बर्थडे, मैंने बहुत धूमधाम से जोर शोर से मैंने उसको मनाया, तो ये नहीं सामने आ जाएगा कि मैं बहुत सारे बच्चे हैं, समझो कोई अनाथ है, कोई छोटे है, कोई मोटे है और उनको दैनंदिन जो सुविधा रहती है वो नहीं है, लेकिन मैं वहां उनके साथ मजबूर हूँ, ना केक काट रहा हूँ, ना वो मोमबत्ती को बुझा रहा हूँ, ना कोई बहुत बड़े अच्छे कपड़े डाल के कुछ कर रहा हूँ, लेकिन इन बच्चों के साथ मैं हूँ और बहुत अच्छी तरह से मेरा दिन कट रहा है और मैं उसको बहुत बहुत ही बड़ा त्योहार मान रहा हूँ। ये तो झट से सामने नहीं आता और वो नहीं आता, इसकी जो वजह है वो बहुत बड़ी है, वो आपको मालूम होनी चाहिए। लेकिन उसके पहले और कुछ उदाहरण आपको देता हूँ जो आयुर्वेद के संबंधित है। मैंने कहा कि एक हाल ही में मेरे पास एक बच्चा आया था और उसको विद्रति हो गया था, तो ये जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ वो तो हमारे सामने नहीं आ जाएगा। कहते समय मैंने क्या कहा, अरे एक बच्चा आया था और उसको एक विद्रति हो गया था, तो विद्रति इस तरह का विद्रति तो वैद्य की आंखों के सामने नहीं आता। दूसरी बात है, अगर मैंने कहा कि अरे भाई अभी मेरे मेरे क्लिनिक में एक शिरोभी घात की रुग्ण आई थी और उसका इंद्रिय नाश हो गया और वो इंद्रिय नाश देखो इस तरह से तो हमारे सामने नहीं आ जाएगा। ये 30-35 साल का आदमी था जो बारिश में बहुत जोर से साइकिल से एक छोटे गली से जा रहा था और गली में बहुत सारे दुकान रहते हैं, उनको पानी नहीं आने के लिए एक प्लास्टिक की, नहीं तो जो जिसको हम मराठी में ताकपत्री बोलते हैं, वो पानी नहीं आने के लिए जो लगाते हैं सामने, वो बारिश का पानी नहीं आने के लिए उसको एक बांबू लगा के, लकड़ी लगा के वहां लगा दिया जाता है। वो लकड़ी जो आई थी वो जोर से उसके कपाल देश को, भ्रू प्रदेश के ऊपर जोर से लगते और वो लगने के बाद धीरे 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 2 हफ्ते में उसकी आंखें चली गई और 6 महीने के बाद उसका ये रूप हो गया। और एक ही वजह थी कि शिरोभिघात की वजह से, जो किताब में दिया है कि शिरोभिघात से इंद्रिय नाश हो जाता है, हो सकता है, लेकिन हमें ये कल्पना नहीं होती कि शिरोभिघात से इतनी तादाद में
हमें तकलीफ हो सकती है। नेक्स्ट, मेरे पास ये विशेष करके महाराष्ट्र में पूना में व्रण चिकित्सा वैद्य नहीं करता था, बहुत कम परसेंटेज में करता था। इतने भी लोगों के साथ तो कारपास कॉटन ड्रेसिंग मटेरियल, उसको क्लीन करने के लिए, उसको शुद्ध करने के लिए कुछ सुव्यवस्था ऐसा कुछ नहीं था। हमारे यहाँ ने किसी बायोडिग्रेडेबल वो परमिशन लेना और उसके लिए सर्टिफिकेट लेना और बायोडिग्रेडेबल चीजें वेस्ट में डालना, ये कुछ जरूरत ही नहीं थी। लेकिन शायद मेरा कंट्रीब्यूशन रहेगा उसमें कि उसके बाद काफी, यानी किसी भी तरह का व्रण अगर आ गया तो उसको नहीं नहीं कहने का, किसी भी तरह से आने दो। जब तक वो मुझे नहीं लगता कि ये सुविधा की वजह से मेरे यहाँ नहीं किया जा सकता, नहीं तो इसको प्राण भय है, प्राण भय के लिए मैं कभी नहीं डरा, नहीं तो कभी उसको भेज नहीं दिया गया। लेकिन दूसरी कोई ऐसी सुविधा है कि जिसकी वजह से मेडिको लीगली लोगों को बहुत सेफ लगे, तो ही मैंने उनको आज तक दूसरी जगह भेज दिया है। और जिनकी श्रद्धा नहीं है उनका तो मेरे पास कोई ठिकाना ही नहीं है, उनको मैं तुरंत भेज देता हूँ। उन लोगों को कहता हूँ कि अगर श्रद्धा है तो कोई भी व्रण मेरे पास ठीक हो जाएगा, और नहीं है तो प्रॉब्लम है। तो इस तरह से अगर जिसको हम गैंग्रीन कह के पुकारते हैं और जिसको मैं महापुष्ट कहूंगा, नहीं तो वात रक्त की धातुगत अवस्था कहूंगा, और नहीं तो कोच कहूंगा, तो उस तरह का रुग्ण ये हमारे सामने वैद्य के पास चिकित्सा के लिए आता है, इस तरह से हमारे सामने नहीं आएगा। तो वो देखो, और ये पहले दिन की अवस्था है, बाद में इसके पूरी उंगलियां काट दी, जिसको घुटने के ऊपर एम्पिटेशन कहने के लिए कहा गया था, इस औरत का सिर्फ उंगलियां गई और उसके बाद पूरा उसका पांव ठीक हो गया, जिसकी वजह से वो बिना उंगली लेकिन पांव को रख के अपना व्यवहार कर पाई। अगर आप चाहेंगे तो शायद मैं वो लास्ट जो फोटो है वो भी दिखाने की कोशिश करूंगा। नेक्स्ट, ये सब क्यों होता है? जैसे मैंने आपको कहा कि ये आपके सामने ये नहीं आता, जो मैंने आपको अभी पिक्चर दिखाए, जो आपको चित्र दिखाए, जो आपको इमेजेस दिखाए, वो क्यों नहीं आते? तो हमारे सामने इमेज आने के लिए जो कोई चीजें बहुत बड़ी काम करती है, उसमें से एक है हमारा इंटेलिजेंस, हमारी बुद्धि, हमारा अभ्यास, ये है। दूसरा है हमारा अनुभव, एक्सपीरियंस, और तीसरा है हमारी इमेजिनेशन। जो मालूम होता है वही हमारे नजर के सामने आता है, जो चीज की हम कल्पना करते हैं वही हमारे सामने आता है, और जिस वस्तु का हम अनुभव लेते हैं वही हमारे नजर के सामने आता है। वो ऐसा है कि राइट बंधु ने हवाई जहाज बनाया, तो पहले उनकी इमेजिनेशन हो गई और फिर उन्होंने उसको तैयार किया। तो उनको अगर पूछा कि ये इमेजिनेशन आपने कैसे किया, तो बोले वो तो हमें मालूम था, जो हमें मालूम था ये हमारे इमेजिनेशन में आता है। तो ये बहुत, नेक्स्ट, तो बहुत बहुत बड़ी चीज है कि इमेजिनेशन डिपेंड्स ऑन आवर नॉलेज। और ये कहाँ कहाँ से आता है? जब हम पेट से होते हैं तब से लेके शायद पूर्व जन्म है उससे भी हमारा नॉलेज हमारे साथ आता है, हमारी बुद्धि हमारे साथ आती है। ऐसा कई बार ऐसे हुआ कि अरे ज्ञानेश्वरी जी ने तो 19वें साल में पूरी ज्ञानेश्वरी लिखी,
ऐसे गपशप चल रही थी तो मैंने बातों बातों में कह दिया, नहीं यार ऐसा तो नहीं हो गया, उनका एज उस वक्त 719 था ऐसे। तो ये तुम्हारे मन में कैसे आ गया? कि मैंने बोला हाँ, पूर्व जन्म का जो ज्ञान है हर एक जन्म में, चाहे उन्होंने बहुत अच्छी तरह से इस वेद को अपने को स्वीकार कर दिया, अपने बुद्धि में रखा और हर एक जन्म में वो इंटीग्रेट होता गया और संक्रमित होते हुए 19वें साल में उसका परिपाक हो गया और शायद उस जन्म में वो ज्ञानेश्वर रह गए। तो हमारा इमेजिनेशन हमारे ज्ञान के ऊपर डिपेंड रहता है, ये कभी नहीं भूलना चाहिए। हमारी नेक्स्ट, अगर ये सब चीज ये सही है तो क्या होना चाहिए? हमारा नॉलेज, हमारी बुद्धि ये स्वच्छ होनी चाहिए, शुचि होनी चाहिए। हमारा नॉलेज, हमारा इंटेलिजेंस, हमारा अंडरस्टैंडिंग ये सही होना चाहिए। और सही ये चीज है, ट्रुथ इज सेड टू बी रिलेटिव। और दूसरा कहा गया है कि वैश्विक सत्य हमेशा वैश्विक रहता है और हमें वैश्विक सत्य के पीछे हमें उसका खोज लेनी चाहिए, जो खोज आप आयुर्वेद के अभ्यास से बहुत अच्छी तरह से ज्ञात हो पाएंगे और उसका आप उसकी समझ आपको आ जाएगी। तो इसके लिए हमें ये जो है, इट शुड बी ट्रू वॉट एवर जो हमें जो हमारे हमारे सामने प्रतिमा आती है। समझो मैंने आपको स्क्रू ड्राइवर कहा और आपके सामने हथौड़ी आ गई, तो इसका मतलब है आपको सही ज्ञान नहीं हो रहा है। और ये भी अभी मैंने जो कहा, मैंने स्क्रू ड्राइवर कहा, इसकी भी प्रतिमा आपके सामने आ गई और जो आज आपके मन में फिक्स है कि स्क्रू ड्राइवर माने क्या, और मैंने कहा कि हथौड़ी है तो उसका भी मतलब आपको मालूम है, इसीलिए आपको ये लगता है कि स्क्रू ड्राइवर अलग है और हथौड़ी अलग है। अगर हम बचपन में ही स्क्रू ड्राइवर को हथौड़ी कहते और हथौड़ी को स्क्रू ड्राइवर कहते तो शायद उस वक्त हम कहते कि नहीं नहीं ऐसा नहीं है, ये ऐसा होना चाहिए। अगर हमने टी को एन बोला और एन को टी बोला तो वो बाद में ऐसा ही हमारे मन में फिक्स हो जाएगा, लेकिन अभी जो चल रहा है, अभी जो व्यवहार है, उस व्यवहार में हमने एक तरह का व्यवहार फिक्स किया है कि इसको हम ये कहेंगे, उसको हम ये कहेंगे, और इसीलिए वो ये जो हो गया वो स्थानिक सत्य हो गया और दूसरा जो है वो वैश्विक सत्य है, जो जिस दोष धातु मल नहीं तो बाकी जैसे स्रोतस विज्ञान है, ये सिद्धांत के रूप में आयुर्वेद में दिया है। हाँ, तो अभी जो प्रॉब्लम है, अभी हम सब वैद्य लोग काफी तादाद में प्रैक्टिस कर रहे हैं और जिस ईरा में, जिस काल में, जिस कालखंड में हम प्रैक्टिस कर रहे हैं वो बहुत अलग है। ये समझो मैं काफी काफी वक्त लोगों को कहता हूँ कि अरे भी आपके पास इस तरह से जो पृष्ठभग्न हो गया उसका कोई इलाज है, और कैसे ऐसे कैसे, अभी यहाँ पे इतने स्पाइन के हॉस्पिटल्स है, ये है वो है, और आप तो बोल रहे हैं कि आप तो स्पाइन की चिकित्सा कर सकते हैं। तो मैंने बोला देखो भाई, जो आप बोल रहे हैं तो मोटरसाइकिल के ऊपर से और स्पीड ब्रेकर को लग के आज पहले दिन आदमी गिरा नहीं है, तो इसके पहले 400 500 700 साल जब कोई एलोपैथी नाम की चीज ही नहीं थी, जो कोई मॉडर्न मेडिसिन नाम की कोई चीज ही नहीं थी, जो विज्ञानवाद कहा जाता है वो अभी के विज्ञानवाद के स्वरूप में जिस तरह से दिखाया जाता है उस तरह का नहीं था, तो लोग क्या गिरते नहीं थे? क्या लोगों को कुछ मार नहीं लगता था? कि उस वक्त अलग साधन सामग्री नहीं थी, वो घोड़ों के ऊपर बैठते थे, बैलों के ऊपर बैठते थे, गधे के ऊपर भी शायद बैठते रहेंगे, ऊंट के ऊपर बैठते रहेंगे और वहां से गिरते रहेंगे,
अगर दूसरे कोई अभी हम जैसे बच्चे हैं उसमें से कोई जिसको मराठी में व्रात्य बोलते हैं और क्या होते उसको ए शैतानी मत कर, इस तरह के जो बच्चे रहते हैं शैतानी करने वाले, वो क्या उस तरह के बच्चे शायद उस वक्त नहीं होते? कृष्ण की लीला तो कितनी कही है, क्या क्या करता था, तो उसके साथ उसके गोप गोपिया तो वो ही करते रहेंगे। और इस तरह से सब बच्चे खेलते रहते रहे, कूदते रहते थे, वो उनकी माँ डांटे रहती थी, और वो गिरने की वजह से नहीं तो युवक पीढ़ी में साहस करते समय ऊंची ऊंची जगह से पहाड़ों से गिरने के बाद, नहीं तो पेड़ों के ऊपर करने के बाद गिरने के बाद शायद उनको ये स्पाइन का प्रॉब्लम तो आने वाला ही था। तो उस वक्त क्या था कि उस वक्त आप जो बोल रहे हैं वो सभी चीजें आसपास थी, या नहीं तो उनको ऐसे ही गांव के बाजू में रखा दिया करता था और भेड़ वाघ को लेने के लिए चलो आपको एक ट्रीट है इस तरह से कहा जाता था? ये सब कुछ भी नहीं होता था। अच्छी तरह से मनुष्यतावादी तरह से उनको वैद्य के पास लिया जाता था, उनको रुग्णालय में रखा जाता था। शायद उसका स्वरूप अभी जैसे है उस तरह का नहीं रहेगा, लेकिन वो ज्यादा अच्छा भी रह सकता है क्योंकि वो हमारे नजर के सामने नहीं आता। उस वक्त हर एक वैद्य हर एक रुग्ण को अपना बच्चा करके शायद रखता रहेगा और उनको खाने पीने के लिए, उनको व्यवहार के लिए पूरा उसका ध्यान रखता रहेगा। अगर ऐसा है कि शिरोभिघात में लंघन चिकित्सा कही गई है, जब तक वो होश में नहीं आता तब तक तो उसको कुछ भी नहीं देना है, तो हमारे वैद्य ने उन्होंने क्या किया कि ऐसे एक कुराड़ी मारने की वजह से शिरोभिघात हो गया और बात ऐसी आ गई कि उनको कहा गया कि भाई इसको ठीक करो नहीं तो तुम्हारा बैंड बच जाएगा। तो वैद्य ने बोला अरे मैंने तो इस तरह की कोई आज तक कोई केस की नहीं है, तो वो मुझे मत बताओ, आपने अगर सर्टिफिकेट लिया है तो आपको ये तो करना पड़ेगा। तो वो वैद्य ने सचमुच अपने भगवान को नमस्कार करके उसको रख दिया, उसका पूरे सिर सर के बाल कटवा दिए और उसमें रखा, उसमें पढ़ा। तो पढ़ने के बाद क्या हुआ था कि भाई ये तुमको इसको लंघन करना पड़ेगा। अभी लंघन करना पड़ेगा माने कि उसको कुछ नहीं देना पड़ेगा, तो वो सामने वाले सब गांव के लोग, उसके भाई बहन, उसके सगे सोयरे वो बोलेंगे अरे इसको तो तुम कुछ दे नहीं रहे, मार डालेंगे तो नहीं देंगे। तो एक्चुअली देने के बाद मरने वाला था, लेकिन क्या करे, तो वैद्य ने क्या किया, बहुत एक अंदर जाके एक छोटी बोतल में पानी डाल के फिर वो पानी, उसको बोला कि कुछ भी करके मुझे चांदी का गिलास लेके आओ और चांदी की जो ये पूजा करते समय जो चम्मच रहता है जिसको हम पड़ी बोलते हैं वो लेके आओ। तो वो लेने के बाद उसको वो बहुत नाटक बिटक करके वो जो बॉटल का पानी था वो उसमें डाला और उसको बोला ये तो हमारे गुरुजी ने 400 साल से मुझे दिया हुआ अमृत है और ये अमृत उसको मैं पिलाने जाने वाला, तो आप बहुत चिंता मत करो ये तो उठ जाएगा। और बस कुछ नहीं, उसका सर अपने क्या बोलते हैं उसको लैप में लेकर उसमें बैठा और बीच बीच में उसमें से जो अमृत कहने जाने वाला जो पानी था वो उसको होठों को लगाया। 24-36 घंटे के बाद उसने पहले अपने जिह्वा को हिलाया, फिर एक एक दुर्वा पत्र उसमें डाल के दुर्वा के जरिए उसमें एक एक थेम ऐसे एक एक बूंद उसमें उसको पानी डाला और इस तरह से उसको ठीक किया। ये थोड़ी बीच में विक्षेप आ गया, लेकिन कहने का मतलब है कि शिरोभिघात को हमने ये करना चाहिए, हमें मालूम होना चाहिए तब भी हम ये कुछ करेंगे। तो हमारा नॉलेज जो है, जो जिसके ऊपर अभी निर्भर है, वो किसी और ही जगह लगाया हुआ है। ये जितने भी अभी उपेंद्र जी ने कहा, उस ज्ञान को हमारा अभी का इमेजिनेशन अटैच नहीं है,
जितने भी वैश्विक सिद्धांत है उसको हमारा ज्ञान अटैच नहीं है, वो काफी इधर उधर घूम रहा है। नेक्स्ट, यही चीज में यानी किस तरह से वो इधर उधर घूम रहा है, भटक रहा है और किस तरह से होना चाहिए, ये मैं आपको एक दो चार उदाहरण की उदाहरण दे के मैं आपको बताता हूँ। ये जो इसमें लिखा है वो शायद आप पढ़ भी लें तो आपको थोड़े बहुत उसके बारे में मालूम हो जाएगा, और जो मैं बात कहता हूँ वो अभी सुनो। कि एक औरत थी, वो 40 साल की थी और उसको हम मेरे पास जो आ गए तो नोन केस ऑफ कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर करके आ गई। लेकिन उसको ये था कि ब्रेस्ट कैंसर है भी तभी आयुर्वेद में कोई इलाज है क्या, और पर्टिकुलरली उनको उनके कोई घर घर में कोई ऐसे था कि जिनको रेडिएशन और केमोथेरेपी, पर्टिकुलरली केमोथेरेपी देने के बाद उनको बहुत ही तकलीफ हो गई थी और उनको बहुत ज्यादा डर था कि उसके सब बाल चले जाएंगे, केमोथेरेपी से बाल चले जाते ये उनको मालूम था, और उसकी वजह से उनको बिल्कुल नहीं चाहिए था, बिल्कुल नहीं चाहिए था कुछ भी, चाहे वो यानी उनके कहने का मतलब था मैं मर जाऊंगी लेकिन वो नहीं करूँ, और उसका शायद कुछ डर भी रहेगा। तो उन्होंने आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट के लिए अपनी पसंद कर दी, और अभी उनकी उम्र 40 साल की थी, अभी वो 60 से भी आगे है एक्चुअली, ये 40 साल तो समझो अराउंड 40 इयर्स ऐसे कुछ का है, 35 शायद रहेगा, और 30 साल मेरे मेरे साथ अभी तक है और अच्छी खासी है, कुछ नहीं हो गया। और उसके बाद इतने साल समझो अलग अलग चीज के लिए ट्रीटमेंट लेते हुए और उनके पूरे स्वास्थ्य का ख्याल सिर्फ और सिर्फ आयुर्वेद करता है कर रहा है, तो उनको शायद ही ये 20 साल में कुछ भी बीमारी, बुखार तक काफी कम तादाद में हो गया और एकदम आराम से उनको, अभी किसी को भी याद नहीं कि उनको कुछ कैंसर हो गया था या उनके लिए कुछ केमोथेरेपी करनी थी या कुछ ए बी सी डी, कुछ भी नहीं, नथिंग। जो उस वक्त अपने ऑपरेशन के बाद 8 दिन के बाद आई थी, उसके बाद से लेके आज तक उन्होंने किसी भी वजह से दूसरे कोई डॉक्टर को देखा भी नहीं और दूसरी कोई चिकित्सा भी नहीं ली। दूसरी केस है जो इसी तरह से लंप इन ब्रेस्ट करके आई थी और उसको ऐसा डर था कि सर ये तो मेरा कैंसर निकल जाएगा, मेरे कैंसर निकल आएगा, इसीलिए उसने किसी को भी 2-4 साल बताया नहीं। और फिर उसके बाद मेरे पास आ गई तो मैंने बोला हाँ है कैंसर है वो, तो बोले सर तो ठीक है ना, उसको ठीक करेंगे हम, तो बोले सर लेकिन, तो बोले आपको डर क्या है कि ये कैंसर है सारे शरीर में फैल जाएगा, ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, तो आप जिसको डरते हैं ना वो मन से निकाल दो और छोड़ दो और मेरे ऊपर उसका पूरा जिम्मेदारी डाल दो, जो कुछ रहेगा मैं देखूंगा और जिस तरह से मैं कहूंगा उस तरह से चिकित्सा करूँ। तो उस तरह से पहले उसको चिकित्सा दे दी, वो चिकित्सा देने के बाद वो लंप है वो सॉलिडिफाइड हो गया, जितने भी लिम्फ नोड्स थे कक्षा प्रदेश में वो सब चले गए, और उसके बाद मैंने उसको बोला कि आपने वो सर्जरी करवाना है और वो डॉक्टर ये इतनी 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 चीजें कहो आपको कहेगा और आपको ये डर भी डराएगा कि शायद इन्फॉर्मेशन देगा, नहीं तो कुछ अदर लैंग्वेज में कहेगा कि अगर आपने केमोथेरेपी नहीं ली तो बाबा आपका कोई भरोसा नहीं ले सकता और आपके शरीर में फिर से कहीं मेटास्टेसिस हो सकता है, ऐसा हो सकता है वैसा हो सकता है। तो ये सब बातें एक कान से सुनने की, दूसरे कान से पूरी तरह छोड़ देने की, आराम से रहने का, और फिर सिर्फ उसको बोलने का भाई साहब ये मेरे डॉक्टर ये निकालते नहीं है तो आप ये निकाल के दे दो बस बाकी। तो वो डॉक्टर साहब ने इतने गुस्से में आके जो कुछ तीसरे चौथे दिन ही जो स्टेपल्स पीपल्स थे वैसे रख के उसको भगा दिया और बोला ये आपने इतना आप खुद के डॉक्टर की इतनी दिखाते हो ना घमंड दिखाते हो तो बस उसके साथ ही करवा लो और 15 दिन के बाद नहीं आना कि इतना एक्सेस हो गया है, ये हो गया है बस हो गया है और मुझे बुखार आया है। तो वो सब पेशेंट ने मुझे कहा कि ऐसे ऐसे हो गया है, तो मैंने बोला हाँ ठीक है, तो 15 दिन के बाद हम जाएंगे उसके पास दिखाएंगे क्या हो रहा है।
उसके बाद की पूरी ट्रीटमेंट मेरे यहाँ हो गई। उसको अभी 2-4 साल हो गए हैं, उसको फिर नया लम्प नहीं कोई आ गया, नहीं एक सिंगल केमोथेरेपी ले ली, नहीं कुछ कुछ भी उसको करने की जरूरत नहीं हो गई। तो अभी लोग क्या कहेंगे, अरे दोनों पेशेंट में तो सर्जरी तो हो गई और सर्जरी में चिकित्सा होती है, तो उसमें क्या ऐसा आयुर्वेद में क्या? अगर ऐसा है भाई तो लोग केमोथेरेपी और रेडिएशन करते ही क्यों है? अगर सर्जरी उतनी ट्रीटमेंट है तो इतनी जरूरत क्या है? और वो अगर व्यवसाय के लिए करते हैं मानेंगे तो बहुत बड़ी गफला हो जाएगा, और अगर मेडिकल वजह से करते हैं तो वो करने की वजह से कुछ होता है तो ना करने की वजह से भी कुछ होता है। तो इसका मतलब ये है कि उनका नॉन एग्जिस्टेंस ये उसके बदले दिए गए जो आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट है उसका महत्व हम डेफिनेटली बिलीव करता है, नहीं तो केमोथेरेपी को कुछ नहीं मान। हमने जो शल्य उपरांत करने वाले सारी परिचर्या कर दी, जो फिर से पुनरुद्भव होने वाला जिस तरह का कोई विध्रदि रहेगा, कोई ग्रंथि रहेगी, उसकी चिकित्सा कर ली, सब धातुओं का बल बढ़ाया और शोधन चिकित्सा करके उनको अभी तक अच्छा लगा है। तो इसका मतलब है कि हमारे चिकित्सा का एग्जिस्टेंस, हमने सिर्फ सर्जरी की है इसीलिए कम नहीं होता। अभी तीसरी और एक दूसरी केस देखो कि इसमें शायद ये दिखाई दे रहे हैं आपको, तो 80 के उम्र के आसपास और उससे भी ज्यादा उनकी उम्र थी। अब तक बहुत अच्छे थे लेकिन 2 साल में उनको एक 2 साल तक नॉन हीलिंग अल्सर नहीं रूढ़ होने वाला ऐसा एक व्रण हो गया। तो उनकी ज्यादा करके वो दोनों ही पति पत्नी थे और 40 साल का उनका संसार निसंतान इस रूप में हो गया, और उनका बहुत बड़ा यानी जिसको हम क्या कहेंगे सहचारी कहेंगे उस तरह से उनका हमारे उनके पत्नी के साथ संबंध था। तो वो जाने के बाद पत्नी के गुजर जाने के बाद उनको बहुत सारा हादसा बैठ गया, मन में थोड़ा डर बैठ गया कि मैं ऐसे कैसे कर पाऊंगा, और धीरे धीरे उस चिंता और भय का परिणाम स्वरूप उनको एक व्रण हो गया, निज व्रण हो गया। जो निज व्रण देखते ही आप देखो उसको, तो वो देखने के बाद ही मैंने कहा कि ये जो निज व्रण हो गया है ये साधारण यानी जिसको हम एकदम सुसाध्य व्रण कहेंगे उस तरह का व्रण नहीं है, क्योंकि जिस शुद्ध व्रण, अशुद्ध व्रण, दुष्ट व्रण इसकी सबकी ग्रंथ में पूरी रचना दी है, पूरे उसके लक्षण दिए हैं, उस लक्षण के अनुसार मध्य में जिसकी वृद्धि हो गई है और जिसकी एजेस जिसके परिघ जो जाड़ा जाड़ा है और जो स्कीन के से भी थोड़ा उभरा हुआ है, इस तरह का जो व्रण होता है वो सुसाध्य नहीं होता और इस तरह का वो दुष्ट व्रण विषजन्य व्रण होने की आशंका होती है। इसीलिए मैंने पहले ही दिन अपने केस पेपर के ऊपर ये आजकल के लैंग्वेज में मैलिग्नेंट वुंड कही जाएगी ऐसा, नहीं तो स्क्वाम सेल कार्सिनोमा कहा जाएगा, ऐसे उसका एलोपैथी का निदान हो जाएगा ऐसे लिखा, और उनको बिल्कुल ही कहा नहीं कि आपको कुछ इस तरह का बीमारी है करके, और उनको बोला कि ये सर ये थोड़ा प्रॉब्लम है, इसमें कोई समझो कीटक दंश हो गया है
और इस कीटक का विष जाने के लिए एक साल तक हमें टाइम लग सकता है, और आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ उसको इन्फेक्ट नहीं होने देना है, अच्छी तरह से मैं जो काढ़ा दे दूंगा उसको क्लीन करना है उसको, और रोज आके मेरे पास टेस्टिंग करना है, शायद कितने भी दिन लग जाए आप मेरे पास ही आते रहने का। तो ये साहब जी साल भर मेरे पास धीरे धीरे आते रहे, जिसका परिणाम स्वरूप ये हो गया कि जो दुष्ट असाध्य व्रण था वो अपने हक में आ गया और अच्छी तरह से उसको ठीक हो गया। अभी ये सब ये तीनों बातें अगर हमने ध्यान में रखी तो हम क्या कहेंगे कि सर जी हम तो कैंसर को ठीक करते हैं। तो अगर ऐसा है तो यानी हमारा आज अभी तक ये अगर हमने खुद को कहा कि मैं कैन भी उसमें छोड़ दो, इट मींस एक्चुअली तीनों अगर एग्जांपल हमने सामने रखे तो वी कैन नहीं हो गया, वी ट्रीट कैंसर ऐसा ऐसा हो गया। अगर ये सही है, अगर हमने वी ट्रीट कैंसर ऐसा सही है तो आज तक मैं यहाँ बैठा हुआ नहीं रहता, चांद के ऊपर एक जमीन का टुकड़ा लेके वहां बैठता, नहीं तो क्या बुर्ज खलीफा को खरीदता, लेकिन नहीं ना, मैं तुम्हारे सामने बैठा हूँ और बातें कर रहा हूँ बुर्ज खलीफा के ऊपर 141 माले पे सूट में नहीं बैठा हूँ, तो ऐसा क्यों है? नेक्स्ट। तो इसका मतलब है हम कैंसर को नहीं ट्रीट करते, हम जिससे कैंसर कहा जाता है उसको ट्रीट करते हैं, और इसीलिए जिसको वो कहा जाता है, सुनो अभी, तो इसका मतलब है जो मातृ जो स्थान पे स्तनाशय इस स्थान पे जो कफज ग्रंथि थी उसको मैंने ट्रीट किया, जो दूसरी वातज ग्रंथि थी वो मेद रक्त रस स्थान पे थी, और अतिश्रम नहीं तो अति भय इसके वजह से हो गई थी, और तीसरा जो था वो सांडिपातिक व्रण था और मैंने सांडिपातिक व्रण की चिकित्सा। अभी प्रॉब्लम और एक है नेक्स्ट कि इन तीनों चीजों को थोड़ा इन तीनों ये जो कफज ग्रंथि कहा है, जो वातज ग्रंथि कहा है, जो सांडिपातिक व्रण कहा है, इनको दुर्भाग्य की वजह से जितना कैंसर को ग्लैमर है उतना नहीं है, और ऐसा क्यों है भगवान जाने कि उसको इतना ग्लैमर क्यों नहीं है। नेक्स्ट। इसका मतलब है कि हमारी परिभाषा अलग है, और ये जो परिभाषा है उसको हमने दुर्भाग्य की वजह से हमने उसको जिस तरह की प्रतिष्ठा चाहिए उस तरह की प्रतिष्ठा हमने नहीं दी है। और क्यों नहीं दी है? हम एकदम सिंपल है कि कोई हमें सर्टिफिकेट मांगने के लिए आता है, कोई हमें क्या वाउचर ये बिल बुक से बिल लेके लेके जाता है, और हम उस वक्त उसके ऊपर क्या कहते हैं रूमेटॉइड आर्थराइटिस ये वो क्या हेपेटाइटिस, हम क्यों ऐसे लिखते हैं? सर्टिफिकेट में तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है ना, ये कोई पढ़ने वाला तो नहीं है, हम अपने दूसरे वैद्य मित्रों को भी हम अगर कोई पर्ची लिख रहे हैं तो हम ये नहीं कहते कि ऐसा, तो वो उसमें भी कह डालते हैं कि इसको ABCD ये कोलाइटिस हो गया है, ये हो गया है, फलाना हो गया है, तो हम ये नहीं लगते कि ये ऐसे ऐसे ये सुकुमार व्यक्ति है, इस तरह से उसको ये पित्त प्रकृति की है, इसको ये हेतु की वजह से इतने काल हेतु की वजह से इतना उसका वैल्यूबल है, और ये वैल्यूबल को मैंने इस संप्राप्ति का भंग करने के लिए इतने ताकतवर मैंने दवाई दी है, लेकिन शोधन चिकित्सा के अभाव से वो शायद नहीं हो रहा है, और शोधन चिकित्सा करने की या नहीं करने की ये मेरे समझ में नहीं आ रहा है, तो क्या आप मेरे सीनियर क्या मुझे इस तरह से आप कुछ सुझाव देंगे? इस तरह से हमने हम कभी लिखते नहीं है, तो हमारी जो परिभाषा है उसको हम सही तरह से इस्तेमाल नहीं करते।
तो असली ये है कि हमने अभी जैसे 3-4 केसेस देखे, उसमें ये हेतु से इस लक्षण स्वरूप से इस आशय में इन दोष धातु मल के साथ इस काल में बल प्राप्त करके और जो संप्राप्ति हो गई है उससे जो व्याधि निर्माण हुआ है हमने उसकी चिकित्सा की है, जो कि हमारे किताब के ग्रंथ के बाहर नहीं है और इन किताबों से हमारी जो समझ होनी चाहिए, जिस तरह वो किताबें चाहती है, जिस तरह से हमारे गुरु चाहते हैं, जिस तरह से पुराने वैद्य चाहते हैं, उस तरह से इमेज हमारे ज्ञान चक्षु के सामने नहीं आ रही है, ये हमारा प्रॉब्लम है। नेक्स्ट बराबर है ना, अगर सामने होते तो मैं आपसे कहलवाता बोलो हाँ, तो शायद आप वो टाइप कर सकते हैं कि हाँ करके, तो जितने लोगों को भी बहुत उत्स्फूर्त से लगे सचमुच वो टाइप करे, और मुझे मालूम तो होना चाहिए कि कितने लोग मैं जो बोल रहा हूँ उससे सहमति दर्शाते हैं और उनको ये अपील हो रहा है, उनको समझ में आ रहा है कि मैं जिस क्या आपको कहने जा रहा हूँ। तो अभी अभी तक जो दिए गए हैं वो दूसरी जबान में बहुत बड़ा इंटरेस्टिंग विषय नहीं तो बड़ा व्याधि, और आयुर्वेद में भी उसी तरह से व्याधि। अभी आयुर्वेद की हम 3-4 ऐसी केसेस देखने का प्रयास करेंगे कि जिसमें आयुर्वेद का निदान किया है। अभी समझो हम सब लोग होलकर जी के साथ काफी दिन थे, और जिस तरह विद्यार्थियों में जो रहता है कि हमेशा ये कहते हैं कि सर ये तो सबको आप ठीक करते हैं, मुझे नहीं ठीक किया, मुझे नहीं अच्छा लगा, तो मैं उनको कहता हूँ कि भाई एक शिक्षक अपने स्कूल में पढ़ाता है, सबको अपने वर्ग में पढ़ाता है, कक्षा में पढ़ाता है, और उसमें से एक बच्चा पहला आता है और एक बच्चा फेल होता है, वो नापास होता है, फेल होता है, तो ऐसा क्यों? तो इसका मतलब है कि वो शिक्षक की गलती है या बच्चों की गलती है। तो ये तो पक्का मालूम होना चाहिए कि अभी तक हम दूसरे किसी शास्त्र से, दूसरे किसी ज्ञान से, दूसरे किसी विज्ञान से हम अभी तक तुलना करते थे। अभी वो भी छोड़ देंगे, हम ऐसे कहेंगे हम सब वैद्य ही बैठेंगे, और वैद्य तो बैठे हैं, फिर भी उसमें है कि नॉलेज की असलियत किस तरह से हमें अलग तरह का दृष्टिकोण देती है, ये तो पक्का हमें मालूम होना चाहिए। तो उसके लिए एक उदाहरण के तौर पे देता कि क्या हो गया कि हमेशा जैसे होता है जल्दबाजी में, नहीं तो सीढ़ियों के ऊपर थोड़ा पानी गिरा है, नहीं तो हमारा ध्यान विक्षेपित है, कोई मन में कुछ सोच रहे हैं और कृति कुछ अलग कर रहे हैं, इस तरह से हम जब करते हैं तब सीढ़ियों के ऊपर से निकलते समय जिस तरह वो हम आपके हैं कौन उसमें वो लड़की गिरती है ना, बहुत 10-12 सीढ़ियों से नीचे आते हैं। म्यूट योरसेल्फ। धोपेश्वरकर सर प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ। नीलेश ऐकू येते का? हो येतोय सर, कोणाचा तरी माइक सुरू झाला होता। ठीक आहे, म्हणजे चौथ्या केस पासून चालू आहे ना सगळं? हो सर हो। ठीक आहे, तो वो सीढ़ियों से ऊपर गिर गया,
और गिरने के बाद आजकल अर्बन एरिया में, शहर में, सिविलाइज्ड एरिया में पहले क्या होता है, तो कुछ भी करने के पहले वो एक्सरे निकलवाने के लिए जाते हैं। तो उनका एक्सरे निकलवाया और टीबिया फिब्रिला फ्रैक्चर करके वो डायग्नोसिस करके हाथ में वो एक्सरे की फिल्म लेके आ गए। तो मैंने उनको देखा और मैंने उनको देखने के बाद सामने आपको दो कोटेशंस दिखाता हूँ। कोटेशन ये है, भग्न का कोटेशन है, श्वेतु बाहुल्यम स्पंदन विवर्धन स्पर्शा सहिष्णुत्वम अवपीड्यमान शब्द स्रस्तांगता सर्वासु अवस्थासु न शर्मला। और दूसरा वातकंडक का है, रुक्पादे विषम विषम विषमन्यस्ते श्रमाद्वा आणि कहा वा गुल्फम आश्रित, ये वातकंडक की संप्राप्ति है। तो फर्स्ट पहले ने, तो उनको मैंने देखने के बाद उनको स्नेह स्नेह धारा की। अभी स्नेह धारा ये चिकित्सा ऐसी है कि जो भग्न में भी चलेगी और जो वातकंडक में चलेगी, लेकिन उसके बाद तापस्वेद की चिकित्सा दी। तो उस वक्त जो वैद्य मुझे वो पेशेंट को लेके आया था वो थोड़ा मेरे पास देखते हुए हैरान हो गया कि सर तू सर का तो कुछ गड़बड़ नहीं हो रही है। तो मैंने बोला क्यों बच्चे क्या हो रहा है, तो मैंने सर फ्रैक्चर है, फ्रैक्चर में तो स्वेदन अनर्ह है और आप तो स्वेदन दे रहे हैं। अरे मेरी तो गलती तो हो रही है, लेकिन जाने तो अभी मैं गलती कर रहा हूँ, तो गलती तो सही जो है वो आपको थोड़ा तो बेर करना पड़ेगा, मैं जो कहता हूँ उसको मानना पड़ेगा। तो लेकिन सर वो नहीं भर आ गया, ऐसा हो गया। कहना ठीक है चलो देखते हैं। और 15 दिन में लगभग वो नॉर्मल हो गया। 16वें दिन वो सर बोला अभी फिर से एक्सरे निकलवाना है। जब 15 दिन में भर गया लेकिन 3 हफ्ते तो लगते हैं, और 3 हफ्ते मैंने उसको आराम तो नहीं दिया, आप तो 7वें दिन मुझे चलने के लिए कहा। तो बोले हाँ तो आपको कोई प्रॉब्लम है क्या, तो बोले नहीं मुझे प्रॉब्लम नहीं लेकिन फिर से टूट जाएगा, ऐसा हो जाएगा। तो मैंने बोला समझो फिर से टूट गया तो फिर से उसकी ट्रीटमेंट करेंगे, लेकिन फिर से नहीं टूट गया तो क्या करने का वो मुझे बोल दो। तो बोला नहीं सर लेकिन रिस्क है, ऐसा है। तो बोले आप गिर जाएंगे तो आपकी पूरी ट्रीटमेंट बिना फीस की मैं कर दूंगा, तो कम से कम आपको और जिसने अभी जितने दिन आप जा रहे हैं उतने दिन का जो डेली वेजेस है वो मुझे भेज देना। तो बोले नहीं नहीं सर नहीं नहीं मैं जाता हूँ ऐसा वैसा। तो उसके बाद वो तो नॉर्मल जाता रहा और उसके बाद आज तक फिर से उसने एक्सरे भी नहीं निकलवाया, कुछ भी नहीं किया। तो ये सब क्यों हो गया, तो ये हो गया तो एक्सरे देखने से हमें भग्न की शंका आ गई। और अगर उस स्थान का गिरने के बाद दर्शन स्पर्शन प्रश्न से हमने परीक्षा की तो हमें मालूम होता कि ये जिसको कोई लोग भग्न कहेंगे वो भग्न नहीं है, वातकंडक है। अभी दूसरा एक फोटो दिखाता हूं जिसमें आपको अर्ध मात्रा भी अर्ध क्षण भी नहीं लगेगा कि ये भग्न है। देखो अभी इसमें जो है वो उसका अभी ये व्रण के साथ भी है, बहुत बड़ा भग्न है, लेकिन आपको वो देखने के तुरंत बाद आपको ये मालूम हो जाएगा कि ये गुल्फ के स्थान के ऊपर का भग्न है। अभी मैंने जैसे कहा कि पहले वाला वातकंटक था तो वातकंटक का तो फोटो निकाल के कुछ नहीं हो जाएगा ना, इसीलिए उसका फोटो नहीं निकाला क्योंकि उसको श्वेतु नहीं था, सिर्फ रुजा थी, और सिर्फ रुजा थी कोई श्वेतु नहीं था। तो मैंने बोला वो फ्रैक्चर वहां आया है तब भी ये मेरे लिए लक्षण स्वरूप में ये 100% वातकंटक है, तो मैं इसको वापिस की वातकंटक की चिकित्सा करूंगा। नेक्स्ट दूसरा, ये हमारे एक्चुअली बहुत जिसने मेरे आंखें खोली इस तरह का ये पेशेंट है, और ये अभी दिया है अलग रूप से, लेकिन ये सच पूछो तो हमारे गुरुजी के गुरुजी की ये केस है। और उस वक्त मुंबई में वो रहा करते थे और वेणी माधव शास्त्री जोशी करके उनकी वो केस है, और उनके पास बहुत बड़े बड़े बहुत बड़े लोग चिकित्सा के लिए आए थे, क्योंकि उस वक्त उनकी फीस कंसल्टिंग फीस फर्स्ट कंसल्टेंट एवर
इन आयुर्वेद इन दैट इरा 1950s 40s कुछ रहेगा, तो उस वक्त सौ रुपए लेने वाले वो वैद्य थे और उनको दिन में एक या दो केसेस ही शायद करते थे और सबको गारंटी के साथ उसका इलाज बताते। तो ये साहब जी उनके पास आ गए, तो इस तरह के वैद्य के पास जिस तरह का रुग्ण जाना चाहिए उसी तरह का ये रुग्ण था। और वो रुग्ण जाने के बाद उन्होंने कहा कि मेरे क्या हो गया है, तो पूरे शरीर में कुष्ठ, जिसको आज के लैंग्वेज में हम सोरियासिस कहे, बहुत बड़ी तादाद में उनको तकलीफ थी और बहुत बड़े बड़े एलोपैथी के डॉक्टर कर चुके थे, सब लोग उसको कुछ ना कुछ दवाई देते थे, कुछ दिन ठीक होता था फिर से बिगड़ जाता था। इस तरह का काफी साल होने के बाद वो वैद्य के पास आए, लेकिन वैद्य के पास जिस तरह हमारे पास आने के बाद वो बोलते हैं, अरे आयुर्वेद बहुत बड़ा महान है, एक दूसरा आपकी दुनिया के सबसे बड़े वैद्य हो, और तीसरा ये तो आप गारंटी के साथ ठीक हो, आपको गारंटी है ना। तो मैं इस तरह के लोगों को हमेशा बोलता हूँ, अरे आयुर्वेद सबसे बहुत बड़ा है और मैं सबसे बहुत बड़ा वैद्य हूँ, तो पहले मेरे पास क्यों नहीं आए, सबको पहले टेस्ट करना था या मुझे टेस्ट करना था। तो इस तरह से तरीके की मजाक हमारे प्रैक्टिस में होता है। तो इनके पास वो आ गए और उनको ऐसे ऐसे बोला, तो उन्होंने बोला हाँ ठीक है, तो उसको पहले कुछ दिन चिकित्सा दे दी, चमन चिकित्सा दे दी, फिर शोधन करवाया, फिर उसको थोड़ा बहुत ठीक हो गया। लेकिन तो बोला ये सर जी वैद्य जी, ये हमेशा आता है जाता है, आज तक ये पूरा नहीं गया है। तो बोला ये आप, मैं जो चिकित्सा कहने जा रहा हूँ वो आप कर नहीं पाएंगे। तो बोले ऐसी दुनिया में क्या चीज है, मैं तो इतना बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट हूँ, क्या ऐसी क्या चीज है कि मैं नहीं कर पाऊंगा। तो बोले नहीं, थोड़ी डिफिकल्ट है, लेकिन सोचो अगर सचमुच ही आपको आगे, तो मेरा कहना मानना पड़ेगा, अगर नहीं है तो जैसा है वैसे चलाना पड़ेगा। तो बोले अब बता के तो देखो, मैं हर एक चीज आपके लिए कर, अपने स्वास्थ्य के लिए करने के लिए तैयार हूँ। तो उन्होंने बोला कि आपको जो तकलीफ हो गई है वो देश असाम्य रसदृष्टि परिणाम जन्य क्लेद उद्रेक परिणाम कुष्ठ इस तरह का है, और आपको आपके देश जो सातवें देश है वही जाना पड़ेगा। आप गुजरात प्रांत से है, कच्छ प्रांत से है, और आप अनुप्रदेश जिसको जिस तरह से अभी मुंबई में आपका क्लाइमेट है, वातावरण है, और जिस तरह का काल है वो आपको सूट नहीं करेगा, और हमेशा आपको इस तरह का प्रॉब्लम बीच बीच में होता रहेगा, ये नहीं तो इस तरह का छोटा मोटा कुछ ना कुछ त्वचा रोग आपको होता रहेगा। अगर आप अपने देश में गए तो भी आपका ये प्रॉब्लम पूरी तरह से जाएगा। तो आर यू रेडी टू दैट? सचमुच उसने सब इंडस्ट्री कच्छ में गुजरात में हिलाई और पूरे वहां से कारोबार करता रहा, अपना एक ऑफिस मुंबई में रखा। उस वक्त वैद्य के शब्द में इतनी ताकत थी कि किसी भी इंडस्ट्रियलिस्ट को उसने स्वास्थ्य के लिए, मैं उस इंडस्ट्रियलिस्ट को भी मानूंगा कि जो बाकी सारी चीजों के अलावा अपने स्वास्थ्य को महत्व दे रहा था, तो इस तरह से उसने चेंज करके, अगर हमने कुछ भी करके ये सिर्फ कुष्ठ है कुष्ठ है कुष्ठ है करके उसकी ट्रीटमेंट की होती और देश असाध में जब ये मुद्दा हमारे ध्यान में नहीं आता, जो कि हमारे ज्ञान चक्षु के सामने तब भी आएगा जब भी हम ग्रंथ का पठन करेंगे, तो वो नहीं आता तो हम ये नहीं कर पाते। तो इसीलिए इस तरह से उसको बैक टू गुजरात, ये उसकी चिकित्सा हो गई, ना कि आरोग्य वर्धिनी, ना कि महामंजिष्ट अधिकारा, ना कि ये तो सब उसके साथ दी हुई चीजें हैं, और इस तरह से हम यानी उसको सही चिकित्सा कर पाए। और एक केस बताता हूँ जिसमें एक कॉन्ट्रैक्टर था और जिसको हम आम तौर पे पित्तज ग्रहणी नहीं तो पित्तज उदरशूल हम कहते हैं, उस तरह का प्रेजेंटेशन था, और वही चीज थी कि कटु रस का सेवन ज्यादा और अम्ल का सेवन ज्यादा,
तो कॉन्ट्रैक्टर होने की वजह से बैठे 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 चाय पीते रहे, वड़ा पाव खाते रहे, कोई खाने का टाइम नहीं है, और अभी दो वक्त खाया, कभी कभी अल्कोहल पी ली, कभी कभी धूम्रपान कर लिया। तो ये इसकी वजह से पूती अम्ल उद्गार रुदकंठ दाह अरुचि त्रुट इत्यादि चीजों से 100% पित्त उदरशूल इस तरह का उसका निदान हो पाए, इस तरह का उनका प्रेजेंटेशन था। और एलोपैथी में गए तो उनको पैनक्रियाटाइटिस बताया, और पैनक्रियाटाइटिस बताने के बाद तो वो पहले डरते डरते आ गए कि सर मुझे कुछ भी करो, मुझे ऑपरेशन नहीं करना है, मुझे ऑपरेशन से बहुत डर लगता है, ऑपरेशन करना है कोई इलाज नहीं है ऐसा मुझे लगता है। तो मैंने बोला आपको वो सब जो चीजें हैं ऑपरेशन से बचने के लिए वो सब चीजें आपको तो करनी पड़ेगी, लेकिन फिर भी उसको कुछ भी चिकित्सा देने के पहले जिस तरह से अभी उपेंद्र जी ने कहा कि बहुत सारे आपको इंफॉर्मेशन होनी चाहिए होती है, और वो उसको इंटरोगेशन किया है, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि हम कौन है, तो मैं खुद को इंस्पेक्टर बोलता हूँ, नहीं तो शेरलॉक होम्स बोलता हूँ, नहीं तो कोई क्या है गुप्त हेयर कहलवाता हूँ, ताकि वो सामने जो बैठा है वो तो कभी सच नहीं बोलेगा, वो कभी आने सर नहीं मैं इतने इतने इस तरह से हेतु करता हूँ और अभी मेरे व्याधि का बल इतना हो गया है, वो तो कभी नहीं बताएगा। हमने उसको पूछ के लेना चाहिए कि क्या क्या हो गया। तो इस तरह से उसको बिठा बिठा के मैंने बोला कि अरे ये सबकी शुरुआत तो ठीक है, लेकिन बीच में आप कॉलेज में पढ़े, अच्छी तरह से हमने आपने व्यायाम व्यायाम किया, और ये सब एक्सरसाइज करने के बाद यंग होने के बावजूद भी आपको इस तरह से तकलीफ हो गई, तो इसके पहले आपको बचपन में कोई शिकायत थी क्या? तो बोला सर क्या बोलूं मैं, बचपन से लेके आज तक मुझे मलावट की तकलीफ है, और कभी मतलब प्रवाहन के बिना आज तक मैंने अपना मतलब त्याग किया है ऐसे मुझे मालूम ही नहीं है। मैं वहां मलन त्याग करने के लिए बैठता हूँ तो मेरा 10 15 20 मिनट आधा घंटा कितना जाता है मालूम नहीं, लेकिन उसको जोर कर करके मुझे अपना मलन त्याग करना पड़ता है। अगर ये इंफॉर्मेशन मिलने के बाद मेरा निदान ये पहले हो गया कि पहले मलावस्तंभ है और फिर उसके वजह से अजीर्ण है और फिर उसकी वजह से उसको पित्त जो उदर चुका, लेकिन सबसे पहले जिसने ये सब संप्राप्ति शुरू कर दी है वो मलावष्टम्ब है, और मलावष्टम्ब का भी रूप बदल के अभी जो हो गया है कि मल को त्यागने के लिए बहुत ज्यादा प्रवाहन करना और 15 20 साल प्रवाहन करने से उसके आंत्र को शिथिलता आ गई है, जिसको आज तक उन्होंने ना कभी घृत का पान किया, ना क्षीर घृताभ्यास किया, ना बाहर से कोई तेल लगाया, क्योंकि आज तक जितने भी एलोपैथी के लोग थे उनके हिसाब से तो तेल घृत ये तो निषिद्ध है। कभी भी आज तक मैंने ये नहीं सुना कि उदरशूल होने वाले किसी आदमी को किसी एलोपैथी के आदमी ने किसी डॉक्टर ने इतना भी अच्छा होने के बावजूद अरे घर का घी खाते जाओ ऐसे आज तक कहा है, ऐसा मैंने आज तक नहीं सुना है, जिसकी वो बहुत बड़ी ट्रीटमेंट है और जो नहीं कर रहे हैं सच पूछो तो हमने उसके ऊपर दावा करना चाहिए कि आप ऐसे क्यों कर रहे हैं, आप जितने भी वैद्य हैं सब लोग वैद्य घी पिला के सबको ठीक कर रहे हैं और आपको उसको कोई बिल्कुल नजरअंदाज कर रहे हैं, थोड़ा भी ध्यान नहीं दे रहे हैं। उसके बजाय हम वो एलोपैथी का डॉक्टर एक भी कुछ करे, सैनिटाइजर लगाए तो हम लगे नहीं, सैनिटाइजर लगाने के लिए चल पड़े सब लोग। तो इस तरह से हमारा जो है वो हमें ध्यान में रखना चाहिए, वो प्रमोट करना चाहिए। तो घी उसको देना चाहिए वो भी नहीं दिया, लेकिन इसकी वजह से उसके आंत्र का दौर्बल्य आ गया, और जिस तरह से मैं दर्शन प्रश्न परीक्षा करता हूँ उस तरह से दर्शन परीक्षा की और उसमें ये मालूम हो गया कि उसके जो आंत्र है वो अगर वायु भरने के बावजूद भी अंदर इतने मृदु हो गए हैं कि जैसे कि कोई
हवा जिससे गई हुई इस तरह की साइकिल की ट्यूब, नहीं तो इस तरह का कोई बॉल जो रहता है जिसकी हवा गई, इस तरह से वो शिथिल शिथिल जो लग रहा था, नहीं तो बहुत खींचने के बाद इलास्टिक जैसे हो जाता है उस तरह का था। अभी इस तरह के अंग्रह शैथिल्य में जो हमारी गुरु परंपरा है उसमें से सांगली के जो पांचभौतिक जो है और दूसरे फणसरकर शास्त्री जो है उनकी परंपरा से पद्मकाष्ठ और मंडूर इन चीजों से ये दवाई देने से आंत्र शैथिल्य दूर होता है। तो इस आदमी को एक दो हफ्ते के लिए पद्मकाष्ठ और मंडूर, हमें वह पद्मकिट नाम से ये हमारे परंपरा में जाना जाता है, पद्मकिट की 125 मिलीग्राम की दिन में तीन बार सुबह रसायन काल में और दो समान काल में घृत के साथ उसको दवाई दी और एक महीने तक उसको मात्रावस्थी दे दिया, जिसकी परिणामवश इसका जो सो कॉल्ड पैंक्रियाटाइटिस था और जो सो कॉल्ड पित्त जो उदरशूल था वो भी चला जाके पित्त जो उदरशूल परिणाम स्वरूप होने वाले अति प्रवाहण जन आंत्र शैथिल्य की चिकित्सा हो गई, जिसकी वजह से एक महीने में वो शांति, उसको शांति का लाभ हो गया। नेक्स्ट। तो इस तरह से निदान करने के लिए हमें क्या चाहिए, तो सामने लिखा है, सब लोग इसको अच्छी तरह से पढ़े और उसमें सबसे लास्ट जो वर्ड दिया है वो बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है। तो अपनी परिभाषा, अपना सिद्धांत, अपनी परीक्षा पद्धति, अपनी संप्राप्ति, अपने हेतुओं की विविधता और उन हेतुओं का सामर्थ्य, अपनी परिचर्या पालन व उल्लंघन, स्वरूप परिणाम, ये बहुत सारी चीजें हैं इसमें से। ये इस तरह से निदान करने के लिए वैद्य को ये चीजों के ऊपर श्रद्धा होनी चाहिए। तो अगर अपने परिभाषा के ऊपर श्रद्धा नहीं रहेगी और उसको हम नहीं अपनाएंगे तो हमारा काम नहीं बनेगा, ये तो एकदम पक्का है। नेक्स्ट। अगर ऐसा है जैसे अभी दीक्षित सर ने कहा कि स्रोतस कहने से हमें कुछ अर्थ का ज्ञान होता है, तो शब्दोच्चारण से हमें अगर अर्थ ज्ञान होता है तो हमारी ये जरूरत है कि सही अर्थ ज्ञान के लिए हमने सही शब्द का ही इस्तेमाल करना चाहिए और हम सब दुर्भाग्य की वजह से इस मामले में बहुत ही ढीले हैं। तो आज मैं ये कहूंगा कि ये जरा ढीलापन छोड़ दो और शब्दोच्चारण से अगर हमें अर्थ प्राप्ति होती है तो सही अर्थ ज्ञान के लिए सही शब्द का उच्चारण करने का बहुत उसके उसके लिए बहुत आग्रह रखे, खुद को आग्रही रखे और वही आपको पक्का यानी वो अपना ही है। नेक्स्ट। तो यानी अगर गपशप करते हुए किसी ने कहा कि अरे भाई पोस्ट एक्सीडेंटल इंट्राक्रैनियल इंक्रीज्ड प्रेशर रिजल्टिंग इनटू अ डीप कोमा, इसकी वजह से हमारे मन में जो प्रतिमा के वो सुकुमार व्यक्ति को शिरोभिघात होने की वजह से संन्यास अवस्था प्राप्त हो गई है, इस शब्द में नहीं आती। इन शब्दों से जो हमारे सामने प्रतिमा आती है वो हमारे ज्ञान चक्षुओं के सामने जिस तरह से आनी चाहिए उस तरह से नहीं आती, लेकिन इसी वजह से हमें ये बहुत आग्रही होना चाहिए कि हम जो चाहिए वही शब्द उच्चारण करेंगे। उदाहरण के तौर पे और एक छोटे से शायद 5-10 मिनट है उसमें से मैं एकदम दो बताता दिलेश चलेगा ना, एक दो 5 मिनट का है अभी दिलेश। यस सर। हाँ, तो उदाहरण के तौर पे और दो चीजें देता हूँ। एक आदमी था जो दृष्टि दौर्बल्य ये लक्षण लेके आया था, तो रुकना आया
जो कि पूरे महाराष्ट्र के अच्छे अच्छे वैद्यों से उन्होंने चिकित्सा ली थी और सबने कहा था कि ये तो नामुमकिन है, कुछ नहीं होगा। तो उसका इंफॉर्मेशन, उसका केस लेने के बाद मालूम हो गया और उसको कहा कि भाई एक बात तो आपको करनी पड़ेगी, कुछ भी करो आपकी चिकित्सा हो जाएगी, एक दो साल में आपको ठीक दिखने भी लगेगा, लेकिन आज से मुझे ये वादा करना पड़ेगा और वो निभाना पड़ेगा। तो बोले क्या है? तो बोले आप तो सर के ऊपर से इतना गर्म पानी डालते हो कि पूरी आपकी आंखें अंदर से जल गई है, तो आप सर के ऊपर से बिल्कुल गर्म पानी नहीं डालो। तो बोले क्या सर, उससे क्या होता है? तो मैंने बोला उससे क्या होता है वो आप मुझसे मत पूछो, मैंने जो जितना कहा है उतना करो और वो करने, अगर ये आप मंजूर करते हैं तब भी मैं आपको चिकित्सा देता हूँ। और ये एक चीज करने से जितने भी काफी सब ऑप्थल्मोलॉजिस्ट ने कहा था कि इसकी आंख की ट्रीटमेंट नहीं हो पाएगी, उसको एक ये बाकी सब चीजें तो किताब में दी है, सब चिकित्सा की है, एक चिकित्सा से नहीं होता, ये भी सही है, लेकिन अहम चिकित्सा से हमेशा कुछ ना कुछ होता है। वो और अहम चिकित्सा ये थी कि अगर उसने गर्म पानी को सर के ऊपर डालना अगर उसने बंद नहीं किया होता तो शायद मैंने कहीं भी कुछ भी धन्वंतरी के आगे क्या बोलते हैं जप जाप करके भी कोई दवाई लाता तब भी उसको जिस तरह से उसका फायदा होना चाहिए उस तरह से नहीं होता। एक और एक छोटी सी केस बताता हूँ कि काफी दिन शिरशूल था और शिरशूल को जैसे 10-15 इतने उसने सीटी स्कैन लाए थे और वो HRCT ये वो ABCD फलाना, उसके बाद वो क्या है उसका EEG ये वो, और सरदर्द नहीं था। और उसको मैंने बोला ये कब से स्टार्ट हो गया, कैसे हो गया, आप कहाँ रहते? तो मैं मुंबई में रहता हूँ और क्या क्या कहते हैं, तो कुछ नहीं, एक छोर से दूसरी छोर के लिए जाता हूँ वहाँ हमेशा। तो किस तरह से आप कौन से स्टेशन पे चढ़ते हो, किस तरह से आपको बैठना पड़ता है, किस तरह की सुविधा होती है? तो गाय का सर मैं तो 90% मैं दरवाजे में खड़ा रहता और वो खड़ा रहने के बाद मेरे एक आदत है, तो वो आदत है कि जो पूरे जोर से वो गाड़ी चलती है तो उसकी हवा एकदम अच्छी तरह से सूंघने की, पूरा उसको पूर्व भी पूर्व वाक सेवन इस तरह से पूरा उसके चेहरे पे उसका वायु आता था। और मैंने बोला इस तरह से जाते समय कोई ऐसा प्रॉब्लम कभी नहीं आ गया कि सामने से जो वायु आता है उसमें से बारीक छोटा सा कीटक आपके नाक में घुस गया और आपको कुछ तकलीफ हो गई? तो मैंने बोला हाँ वो तो काफी बार हो सकता है, लेकिन एक बार मुझे पक्का याद है जिस दिन मुझे बहुत सरदर्द हो गया था। तो मैंने बोला वो क्या था? तो वो ऐसा था कि मैं वो सामने वाला वायु पी रहा था और उसी वक्त मुझे छींक आ गई, लेकिन वो वायु इतने जोर से मेरे नाक में घुस गया कि मुझे वो छींक तो क्या, उसके बाद आज तक छींक नहीं आई। तो मैंने बोला हाँ बस ये तो अपना हो गया भाई। तो जितने लोगों ने उसको वमन दिया था, जितने लोगों ने पित्त शिरोषिम की चिकित्सा दी थी, जितने लोगों ने भी जलोका लगाई थी, लेकिन उसको मैंने वो नक छिंकनी नहीं तो वच नहीं तो सुंड वो उसको सुनने के लिए बोला और उसको बोला बस भाई ये कल के दिन आप ये दिन भर ये सुनते रहो। तो पहले 10-12-15 एक घंटा दो घंटे में वो सुनने के बाद तो उसको छींके नहीं आई, लेकिन जैसे कि वो वच का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ गया उसको छींके आने के लिए शुरुआत हो गई और दिन भर में 150-200 छींके आने के बाद उसके बाद उसका सरदर्द जो गायब हो गया वो और किसी वजह से तब तक नहीं हुआ था। तो ये इस तरह से हजारों निदान है, इस तरह के हजारों केसेस है, हजारों अवस्था है जो माजा फोटो है। ये हजारों तरह के हमें आयुर्वेद की चिकित्सक निदान कर सकता है,
इन शब्दों का इस्तेमाल करके खुद को इन शब्दों का इस्तेमाल करके खुद को सुविधा निर्माण करना और इस परिभाषा का गौरव से अवलंब करना, यह हमारा प्राथमिक कर्तव्य है। मैं चाहता हूँ कि जिस तरह इन शब्दों का आनंद मैं ले रहा हूँ, उस तरह आप भी इस परिभाषा और उससे प्राप्त अर्थ का आनंद ले और आयुर्वेद की प्रतिष्ठा बरकरार रखे। आज नीलेश ने यहाँ मुझे अपना अपनी बात कहने के लिए आमंत्रित किया था, उसको और आप सभी लोगों को जो शांति से सुन रहे हैं ऐसा मैं समझता हूँ, उन सबको मेरा धन्यवाद। जय आयुर्वेद। For your precious guidance. I still remember my first meeting with Dhopeshwarkar sir when I was a third year BAMS student. I would just like to share a small experience. When I was a third year BAMS student, one of our college colleagues met with an accident, road accident, and her surgery was decided. Someone told us that you first contact Dhopeshwarkar sir and see whether sir can guide you, help you to avoid surgery. So we approached sir, and within no time sir told that yes, we can do it with what we can say pure Ayurvedic treatment. At that stage I was just a child to the field of Ayurved. When I completed my BMS and joined Punarvasu Chikitsale as an observer and a houseman. Then I realized that sir has got Sakshat Dhanvantari in his hands. For a singer or a Shastriya Gayak, we say that he is having Saraswati on his tongue. But for sir, I would like to say that sir has got Sakshat Dhanvantari on his hands. About Nidan, sir told that we should be perfect in our Nidan. It is a tool in this pandemic. Since last 15 days, many people are coming across, I think, cases of Atisar, Pravahika, like that. But very few are able to diagnose that. Just 2 days before, I was chatting with sir about this thing, and sir told me the logic behind that the Atisar cases which we are coming across are due to Bhayaj Atisar, which was caused since the lockdown March. And in these 3 months, many people are facing Ojakshay, and due to that, people are having Atisar, which is called as Bhayaj Atisar. I think I would have never got to this diagnosis if sir wouldn't have helped me in that thing. There are n number of experiences to share with all of you, which I got from sir. Sir has got around 40,000 plus cases data in his clinic. I think many of you are from outside Pune, but whenever you get time after this COVID pandemic, I would request you to please visit sir's clinic once and have a personal experience, personal chat with sir. Isn't it, sir? Dhopeshwarkar, sir? Yes. And just a small thing that Dhopeshwarkar sir and Dikshit sir, means we are experiencing their simplicity since last 3 hours. I think that Dhopeshwarkar sir were also present when Dikshit sir were speaking, and Dikshit sir are still present when Dhopeshwarkar sir are speaking. So this is the simplicity these legends have got, I think. So almost it is 3 hours. So we will wind up our session with a vote of thanks.
present in my lecture, and he is my senior, so I am present because I wanted to learn. Yes, sir. It's a simplicity of both of you, I think. After some time, after some years, when they start thinking on their own and they start practicing, so all of them become at one level and become sahakari and not much senior and junior. It is always happy. We feel always happy to lead the very brilliant group of Vaidya. So we feel fortunate enough and feel very glad to have such kind of followers or such kind of juniors with us. Yes, yes, definitely, definitely. So we will wind up our session with a vote of thanks, which will be presented by Vaidya Vinod Dombe. Vinod Dombe? Hello. Hello, sir. You are audible. Yes. Good morning, everyone. I am honored and lucky to have the opportunity to give a vote of thanks on this special day, that is the 100th occasion of Ayurveda Samovachan. Both of our today's lectures are very well special treat to all of us. Vaidya Upendra Dikshit sir beautifully explained the fundamental concepts of Srotas and its clinical application. From that lecture, our Jnanava Srota Srodhan is happened, and by next lecture, Vaidya Dhopeshwarkar sir also explained the faith and importance of Ayurveda diagnosis in today's Ayurveda practice. That is the Ayurveda Vidya Upadeshesu Paramadara. From both of these lectures, it signifies that the important way of learning Ayurveda is only through Satik Sanhita Adhyayan. So for that noble purpose, Vaidya Nilesh Sirke sir started this activity. Vaidya Gadgil sir made Sri Ganesha with his blessings. I am very thankful to Vaidya Nilesh Sirke sir to organizing these lectures. And then onwards, every week we are learning Sanhita Satik from the Vaidya Saili Pense madam, Vaidya Sonal Darekar madam, and now Vaidya Yam Prasad sir also joined to this Jnan Yajna. Thank you all the respected teachers to give this view to understand Sanhita from the eyes of Tikakar thoroughly. Finally, last but not the least, thank you all of the students who are regularly attending the lectures. In Charaks, it is mentioned that Vidya Bruhananam is Shrestha and Tattva Avabodho Harshananam is Shrestha. To having Bruhan and Harshan, may Dhanvantari, Lord Dhanvantari bless all of us to continue this Sanhita Adhyayan Vritti throughout our life. Thank you, all of you. Yes, Nilesh sir,